आप लोग कैसे हैं? और मैं अपने यूट्यूब चैनल कृष्णा एचएस से एक बार फिर से मैं नए वीडियो लेकर शिवम कुमार। और आज की इस वीडियो में एक मोबाइल की अनबॉक्सिंग करूँगा। आप लोग को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा आईटेल कंपनी का। आईटेल कंपनी का मैंने मोबाइल अनबॉक्सिंग तो मेरे बड़े भैया ने जो है कि मोबाइल परचेज़ किया, खरीदारी किया, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी वीडियो में कर देता हूँ। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए यहाँ से, ये देखिए किस तरह से कंपनी बनाया है। यहाँ से आप लोग ओपन कर सकते हैं इस तरह से खींचकर। कितना शानदार है, सबका अलग अलग जो है कि बनाने का तरीका। तो आप देख सकते हैं इसमें कुछ नहीं है और सारा चीज़ सामान इसमें है। तो मैं इसको जो है कि इधर रख देता हूँ और देखिए कहाँ से इसको ओपन किया जाए। तो यहाँ से तो देख सकते हैं इस तरीके से। तो ये रहा, और ये क्या है, ये रहा मोबाइल का कवर, बैक कवर, पीछे वाला बैक कवर, ये कैमरा वाला और साउंड वाला। तो इसको यहाँ पे मैं रख देता हूँ और इसमें क्या है, इसको ओपन कर देता हूँ। तो ये देखिए मोबाइल, ये रही मोबाइल इसका जो है कि ये रही मोबाइल, और कितना शानदार है आपको दिखाता हूँ। तो इसका कैमरा भी मैं आप लोगों को करके दिखाऊंगा कि कैसा कैमरा है। तो और इसमें देखिए आप लोग, ये रहा चार्जर, ये चार्जर है। और इसकी प्राइस में मैं आप लोगों को बताऊंगा कितनी प्राइस का है और कैमरे की क्वालिटी कितनी है उसको भी मैं आपको दिखाऊंगा। और देखिए ये डाटा केबल जो कि इसमें लगेगा, आप लोग देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये डाटा केबल है और इसको इस तरीके से लगाएंगे यहाँ पे। और ये जो है कि ये पिन आप देख रहे हैं मोबाइल में लगाए, और ये विद्युत बोर्ड में। तो और इसमें देख लेता हूँ ये क्या चीज़ है, ये ईयरफोन है, ईयरफोन कान वाला ईयरफोन, कान में लगाना कोई बात नहीं। तो ये रही अनबॉक्सिंग, ये रही अनबॉक्सिंग। तो इसका कैमरा मैं करके दिखाता हूँ। ये मेरी मोबाइल, और इसका जो है कि देखिए क्या चीज़ है भाई, इसको तो इसमें सिक्योरिटी भी लॉक कर दिया एम। अब देख सकते हैं आपको, तो कैमरा करके आपको दिखाता हूँ। तो ये रहा कैमरा, तो ये रहा कैमरा, देख सकते हैं आप इसकी क्वालिटी कितनी। इससे तो जो है कि देखिए कैमरा आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्वालिटी की है। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और मैं इसकी प्राइस जो है कि बता देता हूँ। इसकी प्राइस जो है कि 5,000 रुपये में परचेज हुआ है, यानी खरीदारी की गई है 5,000 रुपये की। तो ये मोबाइल जो है कि अच्छी है, ठीक है और बढ़िया भी है। और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।